हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहन मिश्रा और मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ वुड रॉकर्स 400 का। ये मेरा पहली अनबॉक्सिंग होगी, तो आइए शुरू करते हैं। तो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये हमारा वुड रॉकर्स 400, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो हम इसको ओपन करके देखते हैं। देख सकते हैं इतना वुड रॉकर्स 400 देख सकते हैं आप। देखने में तो काफ़ी कूल लग रहा है। हम इसकी क्वालिटी चेक करेंगे भी। पहले बॉक्स में देखते हैं क्या क्या है। ये मैनुअल है और ये कार्ड है इसका। मेरी कॉन्टैक्ट और वारंटी क्लेम, ये वारंटी क्लेम के लिए कार्ड है। और इसके अंदर क्या है, इसके अंदर है नॉर्मल यूज़ होने वाला यूएसबी केबल, और ये है ऑक्स केबल है, जो अगर हमारा हेडफोन अगर चार्ज नहीं रहता तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं वायर विद वायर, और ऐसे तो हम इसको वायरलेस यूज़ कर सकते हैं। इसका बैटरी बैकअप है 8 आवर। डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी अच्छा है, और इसका ईयर पैड सॉफ्ट है, काफ़ी सॉफ्ट है। और हम बात कर लें इसके, कुछ यहाँ पे बटन्स दिए हुए हैं, और ये चार्जिंग पिन है। और ये जब हमारी बैटरी डेड हो जाएगी तो ऑक्स केबल यूज़ करके हम इससे सॉन्ग सुन सकते हैं। और यहाँ पे एलईडी लाइट ऑन होती है, जब हम इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे एलईडी जलती है। और ये माइक है। हम इसको ऑन करने के लिए सिर्फ ये पॉज एंड प्ले बटन को प्रेस करके रखेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। और ये वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन की बटन है यहाँ पे, और इसको हम एक बार प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट हो जाएगा, और इसको हम एक बार प्रेस करेंगे तो बैक हो जाएगा, जिससे म्यूज़िक मतलब यूज़ करने में हमें आसानी रहेगी। और इसका ईयर बैंड के ऊपर भी यहाँ पे पैड लगे हुए हैं, तो जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी लगाने में से। और बात कर लें इसका जो ईयर कप है, इसको हम मतलब छोटा और बड़ा कर सकते हैं। यहाँ से ऐसे इसको बढ़ा सकते हैं, ऐसे इसको छोटा कर सकते हैं, बट हम इसको घुमा नहीं सकते, ऐसे इसको घुमा नहीं सकते, इसको हम घुमा नहीं सकते जैसे। और हेडफोन्स को हम ऐसे घुमा के रख सकते हैं, बट इसको हम घुमा नहीं सकते। इसको हम फोल्ड कर सकते हैं, इसको ऐसे हम फोल्ड कर सकते हैं आसानी से, और आसानी से इसको फोल्ड करके हम ऐसे कर सकते हैं। इसको कैरी करना काफ़ी आसान रहता है। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और हम बात कर लें इसके स्पेसिफिकेशन की, तो ये ऑन ईयर हेडफोन है विद वायर और विदाउट वायर, और इसका बैटरी बैकअप है 8 घंटे तक। और बात कर लें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस है 2999 रुपीज़, बट ये मेरे को अमेज़ोन पे पड़ा है 999। अभी ऑफ़र में था। अगर आपको ये बाई करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से बाई कर सकते हैं। यही है। और
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर दें। आई नो ये मेरा पहला वीडियो है तो थोड़ी प्रॉब्लम तो हुई है, सो सब्सक्राइब कर दें।